इस ए हिस्टोरिकल अकॉर्ड आज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पिपरा मोथा और स्टेट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया स्टेट गवर्नमेंट ऑफ त्रिपुरा के साथ हमारा एक ऐतिहासिक अग्रीमेंट हुआ है और ये जो अग्रीमेंट हुआ है ये इसी के लिए पॉसिबल हुआ है क्योंकि आपका सपोर्ट आपका प्यार और आपका आशीर्वाद ने मुझे यहाँ तक पहुंचाया है मैं आई वुड लाइक टू थैंक द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कि उन्होंने हमारा बात सुना मैं स्टेट गवर्नमेंट को भी थैंक करना चाहता हूं मेनी पीपल आर सेलिब्रेटिंग बहुत लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं और मैं आपको बोलना चाहता हूं आप सेलिब्रेट कीजिए लेकिन मेनी अकॉर्ड हैव बीन साइन बिफोर दिस वॉज उसके बाद इंप्लीमेंट क्यों नहीं मैं बोलता हूं क्यों मैं आप क्योंकि अकॉर्ड्स हमने साइन किए सेलिब्रेट किया उसके बाद हमने काम नहीं किया हम डिसिप्लिन नहीं रहे अपने बारे सोचने लगे ये अकॉर्ड एक सही डायरेक्शन में एक दिशा देता है दिस अकॉर्ड गिव्स यू अ डायरेक्शन लेकिन इस अकॉर्ड को अगर हमें स्पिरिट इंप्लीमेंट करना है तो हमें डिसिप्लिन रखना पड़ेगा हमें जितना काम आज तक किया है उससे तीन गुना ज्यादा काम करना पड़ेगा अब मुझे मौथा के बारे में नहीं चिंता करना है अब कोई भी हो बीजेपी से जनजाति मोर्चा का लीडर हो आईपीएफटी से कोई हो तिपरा मोथा से कोई हो कोई भी तिपरा सा उन सबको जो नॉन पॉलिटिकल है उनको भी लेकर एक कमिटी बनाकर उनसे बात करके उनका व्यू लेकर उनका सलाह लेकर एक टाइम फ्रेम में और ज्यादा देर भी नहीं होना चाहिए क्योंकि हम लोग पूरा जिंदगी वेट नहीं कर सकते एक टाइम फ्रेम में छह महीने के अंदर जहां तक मुझे लगता है छह से आठ महीने के अंदर इसको डिपार्टमेंट बाय डिपार्टमेंट वाइज अपना जमीन का अधिकार अपना फाइनेंशियल अधिकार अपना पॉलिटिकल एस्पिरेशन का अधिकार अपना इकोनॉमिक अधिकार अपना इतिहास का अधिकार अपना कल्चर का अधिकार को हमें पूरा करना पड़ेगा अकॉर्ड साइन करने के बाद भी काम बाकी है हाँ सेलिब्रेट करो लेकिन इतना भी सेलिब्रेट मत करो कि सब मिल गया क्योंकि ये ऐसे ही रकम के अकॉर्ड्स हुए हैं उसके बाद हमें कुछ नहीं मिला है लोग जो अपोज करेंगे कहेंगे कि इसमें ये नहीं है वो नहीं है मेरे ऊपर विश्वास करो अगर मैं नहीं होता तो आज ये अग्रीमेंट साइन भी नहीं होता आज ये अग्रीमेंट जो साइन हुआ है ये परिश्रम का लिए हुआ है बहुत लोगों ने बेइजत किया बहुत लोगों ने नीचे दिखाया मैंने सब सुना आपके लिए और आज ये नतीजा है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने हम छोटा सा चिकॉन ऑर्गेनाइजेशन के संग बात किया स्टेट गवर्नमेंट ने हमारे साथ बात किया और ऑफिशियली राइटिंग में हमारा लैंड का हमारा इकोनॉमिक का हमारा पॉलिटिकल का हमारा कल्चर का और हमारा लैंग्वेज का आश्वासन दिया है कि इसको रिजोल्व करेंगे 19 2018 में जब आई का अग्रीमेंट हुआ था वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ नहीं वो बीजेपी के साथ हुआ था ये गवर्नमेंट के साथ है ये फर्क है जब गवर्नमेंट कमिटमेंट देता है तो वो कॉन्स्टिट्यूशनली बाउंड होता है पार्टी के संग अलग अंडरस्टैंडिंग होता है ये अग्रीमेंट इज विद द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया गवर्नमेंट ऑफ त्रिपुरा एंड त्रिपुरा मोथर नॉट पोलिटिकल पार्टी আমরা প্রশ্ন তুললাম গত মাস মাসে দিল্লিতে নাকি টিপ্রাসা চুক্তি হয়েছে ঐতিহাসিক চুক্তি টিপ্রা মথার নেতা বলছেন যে আমরা ওই দুই হাজার সতেরো ইংরাজি মতো মানখা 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 মানে পাইয়া গেছি পাইয়া গেছি চুক্তি হয়ে গেছে কার সাথে স্বরাষ্ট্র দপ্তর ত্রিপুরা সরকার ত্রিপুরা মাসের মধ্যে এই গ্রেটার ত্রিপুরা যা যা চাওয়া হয়েছে সব পূরণ করা হবে ছয় মাস মানে তাহলে মার্চের যদি চুক্তি হয় মার্চ এপ্রিল মে জুন জুলাই অগাস্ট মাসের মধ্যে ছয় মাস শেষ লিখিত চুক্তি ছয় মাসের মধ্যে চুক্তি পূরণ হয়ে যাবে ছয় মাসের মধ্যে এডিসি এলাকার মধ্যে উন্নয়নের জোয়ার উঠবে ঘরে ঘরে চাকরি আসবে সেপ্টেম্বর পারবে অক্টোবর গেল নভেম্বর ডিসেম্বর জানুয়ারি আমরা জিজ্ঞেস করলাম উপরাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী তিনি তো এই চুক্তির একজন স্বাক্ষরকারী আমরা জানতে চাই এই চুক্তি ত্রিপুরা মাথার সাথে ভারত সরকারের কত দু গেল সরকার উত্তর দেবে না তিপড়া মথার লোককে বললাম তোমরা তো তেরো জন লোক আছো জিজ্ঞেস করো চোখ এদের মুখে যেমন আগের দিনে এখন তো পাওয়ার টিলার দিয়ে ধান মারাই হয় আগে তো গরু দিয়ে ডান মারাই হয় কি করি আমরা গরুর মুখে কি লাগাই জানি বলে এটাকে কাপাই টিপরা কাপাই এমএলএ তে কাপাই লাগানো মুখ খুলতে পারে না গরুর আজকের ত্রিপুরা বিক্রি করে দিচ্ছে এই তিপুড়া মথা বিজেপি লুটেরাদের কাছে তার জন্য ভয় আজকের মিটিং থেকে সরকার ভেঙে যাবে সান্তনা চাকমাকে গত সাত বছরে কত টাকা বাড়তি কামাই করেছে হিসাব দিতে হবে না এই বস্তু তো আমরা খুশি না তোমার কথাও না আজকের মিটিং থেকে যে বর্তমান সরকারের আয়ু আস্তে আস্তে কমতে থাকবে এরকম তো হবার কথা না তাহলে কেন ভয় কেন ভয় এখানে সিপিএম একটা সভা করবে কিছু লোক আসবে আমরা আমাদের কথা বলবো আমাদের কথা মানে জনগণের কথা তার জন্য লাঠি অন্যায় বিরোধী দল নেতার গাড়ির সামনে গাড়ি দাঁড় করিয়ে গাড়ি আটক করা কতটুকু অন্যায় আর দুর্ভাগ্যের হলো উদ্দিদারি পুলিশ তাদের কাছে নত জানু। কেন এই প্রোগ্রাম তো আজকে হয়নি প্রোগ্রাম আরো দু সপ্তাহ আগে থেকে হয়েছে বাহিনী আছে এরা তো খবর নেবে যারা এইভাবে নাগরিকের অধিকার কে যারা বাধা দেয় অন্যায় যারা করে আইন ব্যবস্থা গ্রহণ করবে কেন করছে না